ये कितनी बड़ी रोटी है। ये एक रोटी मैंने बनाई है, धीमी धीमी आंच में इसको बना रहा हूँ। ये देखो आप, धुआं धुआं निकल रहा है। ये मोटी रोटी है ना। फैमिली कैसे हो, वेलकम टू कैब गुरु। कल मैंने बताया था आपको गाड़ी के बारे में, अपनी लूना के बारे में, और आज सुबह का टाइम है। टायर बिल्कुल ख़त्म हो ही चुका है। वो आपको मैं सबूत बताता हूँ, आपको सबूत दिखा रहा हूँ लाइव कि वाकई में लूना ख़त्म ही हो चुकी है। टायर आज नया टायर डलवाएंगे। तो अब मैं कल दिखाया था, बिल्कुल ख़त्म ही हो चुका है टायर। अब स्टेपनी चेंज करेंगे इसकी और दूसरा टायर डाल लेंगे इसमें। ये भी 3,000 रुपये खर्चा आ गया भाई, और कुछ नहीं है। चलो स्टेपनी चेंज करते हैं। इप्पू टायर पंचर हो गया बेटा, हैं? लगाने का जुगाड़ पूरा है। और इप्पू देखो पंचर लगाएगी। दादी देखो, दादी शर्माती रहती है। और भी पंचर लगा दे, हैं? सीखेगी। चलो हम लगाते पंचर। वही ये देखो, ये स्टेपनी निकाल ली है और सारा औजार है ये इप्पू के पास है भाई। और ये मैंने ले रखा है पंचर लगाने के लिए, जो खोलेंगे और खुद ही पंचर लगाऊंगा। गाड़ी गली हुई है और ये अब नट खोल रहा हूँ मैं, ये आप देख सकते हो। अभी ये टाइट है। वो बड़ा वाला कहाँ गया बेटा? पता नहीं भाई कहाँ चला गया टूल। ये रहा। ये चार नट खोल दिए हैं। अब टायर निकाल देते हैं भाई। ये टायर निकाल दिया, पूरी इंजीनियरिंग कर दिया, ऐसी बात नहीं है। इप्पू टायर निकाल दिया बेटी। अब ये स्टेपनी लगाएंगे। इसमें प्रॉब्लम क्या है टायर में? देखो इप्पू, ये टायर यहाँ से फट गया। ये टायर यहाँ से फट चुका है। स्टेपनी लगा दी है वही, और इस टायर को ठीक कराएंगे। अब इसको चेक को नीचे करेंगे। बस टायर लगा दिया है। घर पे ही काम करो, जितना हो सके अपने घर पे काम करना चाहिए। अब दुकान पे लेके जाता और दुकान वाला कम से कम 100 रुपये लेता है, इसके 50-100 रुपये, और वेट कराता। अपने घर पे सामान रखो, गाड़ी का सामान आता है आपका, आप लगाओ, यूज़ करो। बस 2 मिनट का काम है। आपने देखा है 2 मिनट के अंदर ये काम हो गया है। ये देखो कितनी अच्छी बच्ची है, अपने आप सॉक्स पहनती है। आपको सॉक्स पहननी आती है? हाँ पापा। कहाँ जाओगे अब? जॉगिंग करने जाओगे? हाँ पापा। सुबह सुबह भाई जॉगिंग करने ही कह रही है कि आज मैं जॉगिंग करने जाऊंगी संडे के टाइम। चलो फिर। और इसने अपने देखो कार्टून, मैंने कहा कार्टून चलाने नहीं है तो आवाज़ उसकी मंदी कर दी। देख फिर भी ये कार्टून। अबे कार्टून बंद करेगी या अभी देखेगी? बंद करूंगी पापा। देखो इसको, देखो भाई, पूरी कार्टून है। कार्टून जैसी कार्टून खुद बन चुकी है। हेलो कार्टून। देखो रसोई में हूँ मैं, और आज क्या करें, आज रोटी बनाने का मौका मिला है। और रोटी देख सकते हो आप, ये कितनी बड़ी रोटी है। ये एक रोटी मैंने बनाई है, धीमी धीमी आंच में इसको बना रहा हूँ। ये आप देख सकते हो। इप्पू कितनी बड़ी रोटी बना रहा हूँ, दिख रहा है? हाँ पापा। खानी है आपको रोटी ये? देखो इसका अलग ही मजा है इस रोटी का, पर ये मंदी मंदी आंच में बनेगी जब ही मजा है। देखो ओ भाई, मतलब 3-4 रोटियों की एक रोटी है ये। अब ऐसी रोटी खाओ, मजा आ जाएगा वो खाने में। ये देखो
और मम्मी नहीं है और वाइफ काम कर रही है, तो सोचता हूँ आज रोटी बना लूँ भाई अपनी। बेटा अभी रोटी बना रहा हूँ, भी बातें मत करो। बच्चे मानते नहीं है, शरारती इतने हैं। कैसी लगी आपको रोटी, आप बताना ये कमेंट बॉक्स में। देख सकते हो आप, अभी सीख ही रही है अभी रोटी। ओहो, बस बहुत सीख गई अभी ये। अब इसको बंद करते हैं। रोटी रेडी हो गई भाई। कैसी लगी आपको रोटी ये, अब बताना इसको। आई होप आपको रोटी अच्छी लगी होगी ये। अब इस पे क्या करते हैं, अब लेते हैं मक्खन और इसे मक्खन लगाते हैं। अभी देख ही रहे हो आप, ये रोटी बना ली भाई, इतनी मोटी रोटी बनाई है। कैसी लगी बताना आपको। और ये अपने घर का मक्खन, जो हम सब मक्खन खाते हैं, और ये मक्खन लगाता हूँ इसमें, जो मज़ा आएगा जो खाने में। हाथ से ले लेते हैं मक्खन को, ये मक्खन इस पे रखते हैं भाई। अरे इतने मक्खन से क्या होगा, कुछ नहीं होगा। अभी और मक्खन लेते थोड़ा। अब ये मक्खन ले लिया भाई इसके अंदर से। अब ये मक्खन रखेंगे रोटी के अंदर, इसको खोल देते हैं। और ये इसके अंदर मैंने खोल के मक्खन डाल दिया। ये आप देख सकते हो मक्खन, ये देखो आप, धुआं धुआं निकल रहा है। ये मोटी रोटी है ना, पतली रोटी होती है ना, अब तो ठंडी हो जाती है, पर ये ठंडी नहीं होगी भाई। ये क्वालिटी क्या है इस रोटी की, ये ठंडी नहीं होगी, ये बहुत देर तक गर्म रहेगी, क्योंकि रोटी बहुत मोटी है, बहुत मोटी रोटी है। और एक रोटी खानी है बस, टेंशन फ्री रोटी खा के, एक रोटी बहुत है, सफिशिएंट है। फ्रेंड्स शाम का टाइम है, अभी ये रोटी बनाई मैंने। आई होप आपको रोटी अच्छी लगेगी। ये देखो कैसे घी टपक रहा है रोटी से, देख सकते हो आप कैसे घी टपक रहा है, देखो।